बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम कलीमुल्लाह खान है। आप देख रहे हैं खान होंडा सेंटर का यूट्यूब चैनल। आज हमारे पास ये बाइक आई है। इसके हेड में से इंजन में से इतनी अजीब किस्म की आवाज़ें आ रही थी, तो उसको सॉल्व हमने आज करना है। आज हम सॉल्व करेंगे। पहले आवाज़ें एक बार आप दोबारा सुन लें, आवाज़ें सुन के फिर आप देखें। ये 2003 मॉडल CG125 बाइक है। होंडा कंपनी की बड़ी खूबसूरत किस्म की बाइक थी। कस्टमर का कहना था कि ये मेरे दिल के बहुत करीब है, तो इसको हम पहले डिसअसेंबल करेंगे। डिसअसेंबल करने के लिए सबसे पहले हम इसका टैपट कवर खोलेंगे। टैपट कवर खोलने के बाद हम इसकी टैपट पट्टी खोलेंगे। और टैपट कवर के पहले आपको बता दूँ कि 3 बोल्ट होते हैं, उसके बाद टैपट पट्टी के भी 3 बोल्ट होते हैं, लेकिन टैपट पट्टी के बोल्टों के अंदर वॉशर्स होती हैं। तो इसको खोलते हैं के दौरान आपने बहुत एहतियात से काम लेना होता है कि इसके अंदर वॉशर इंजन के अंदर ना गिर जाए। उससे के लिए आपने सबसे पहले बोल्ट निकालते साथ वॉशर के ऊपर हाथ रख लेना है और उसको आपने बड़े एहतियात से निकाल लेना है। उसके निकालने के बाद आपने बड़े एहतियात से इसके पुशार्ट निकाल लेना है, क्योंकि पुशार्ट बाज़ टाइम हाथ से स्लिप होकर के अंदर चले जाते हैं और उसके लिए आपको सिलेंडर तक खोलना पड़ जाता है। तो पुशार्ट आपने इसके निकाल लिया है। तो पुशार्ट की पोजीशन में आपको दिखाते हैं। पुशार्ट के दोनों साइड पर इसके होल्स होते हैं, लेकिन इसके हाँ, एक साइड वाला जो हिस्सा है वो टूट गया है। वो टूट टूट कर इसके अंदर जा चुका है, आपको नज़र आ रहा होगा। तो इसका एक साइड का जो है छड़ा है, दूसरा का छड़ा नहीं है। मैं आपको दूसरा पुशार्ट भी दिखाता हूँ कि इसका दोनों छड़े हैं। ऊपर की तरफ के दोनों छड़े हैं, जिनकी पहले हम पुशार्ट निकालते हैं, उसका एक छड़ा जो है वो लग नहीं है। लेकिन अब यहाँ पे दिखाने की बात ये है कि इसका जो छड़ा है वो इसके इंजन के अंदर जा चुका है। तो उसको निकालने के लिए हमें सबसे पहले इसका मैग्नेट खोलना पड़ेगा। और मैग्नेट खोलने के बाद इसकी हम कॉइल प्लेट भी निकालेंगे और कॉइल प्लेट निकाल कर अंदर देखेंगे कि इसके अंदर छरा हमें मिलता है कि नहीं। तो छरा ढूंढने के लिए हमें इसके अंदर कोई चीज़ डालनी पड़ेगी, कोई स्पोक, कोई तार मना चीज़ कि क्या आया कि इसके अंदर यहाँ पर छरा पड़ा हुआ भी कि नहीं। अगर हम छरा इसके अंदर से नहीं निकालते तो बहुत ख़तरनाक है, क्योंकि स्टील का छरा होता है और उसके इंजन के केम गियर और बाकी गियर को ख़राब करने के बड़े चांसेस होते हैं। इसके इंजन के अंदर से मौजूद होने की वजह से हम इसको निकालने की कोशिश करते हैं। अभी हमने ये स्पोक ली है। स्पोक जो एक होती है साइड उसकी नट वाली, दूसरी साइड होती है जो टेपर टाइप। तो हमने ढूंढने की बड़ी कोशिश की लेकिन हमें मिली नहीं, लेकिन ये कुछ मेहनत करने के बाद हमें एक ये छरा मिल गया इसका। अब इसको हम बड़े तरीके से निकाल रहे हैं कि आया कि ये केम गियर को डैमेज ना करे। इसको हम बड़े प्यार मोहब्बत से और तरीके से निकालेंगे और निकाल कर देखेंगे कि आया किसकी वजह क्या बनी है इसके टूटने की। तो ये हमने भी निकाल लिया है और निकाल कर दिखाते हैं आपको कि ये इसका ये पीस यहाँ से टूटा है। और बड़ी हैरानी वाली बात है, ये पुशराट जो है ना, पुशराट के टूटने की वजह से इसकी आवाज़ आ रही थी। तो अभी हम इसको जो है ना, ये पुशराट चेंज करेंगे और बाकी इसको फिट करेंगे, तो इंशाल्लाह ये बिल्कुल इसकी आवाज़ खामोश हो जाएगी। तो अगर अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम और भी इस तरह आपके लिए इन्फॉर्मेटिव वीडियो बनाते रहेंगे। चूँकि अब हमें इसका फॉल्ट मिल चुका था, हमने छरा भी निकाल लिया था, अब इसकी फ़िटिंग की बारी थी। तो उसके आपने बड़े एहतियात से पुशराट फिट करके टैपर पट्टी बिठा लेनी है। टैपर पट्टी बिठाकर उसके फिर वापस से बोल्ट वगैरह लगा लेने हैं। तीनों बोल्ट की 3 वाशर होती हैं, वाशर्स आपने लाजमी लगानी है। वाशर का मकसद ये होता है कि आपका बोल्ट अच्छे तरीके से टाइट हो जाए, तो वो आपने याद से लाजमन लगानी है। अगर आप वाशर नहीं लगाते तो आपके बोल्ट अच्छे तरीके से टाइट नहीं होंगे। अगर टाइट हुए भी तो आपकी टैपर पट्टी पर बोझ डालेंगे, तो वो आपने लाजमन डालने हैं। और अगर अभी तक हमारे चैनल पर हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, साथ ही हमारा फेसबुक पेज भी फॉलो करें। तो अगर आपने हमारी दुकान का विज़िट करना है तो आप गूगल मैप पर लिखें खान होंडा सेंटर, तो आपको हमारी दुकान का एड्रेस भी मिल जाएगा। मैं बता भी देता हूँ, हमारी दुकान का एड्रेस है खान होंडा सेंटर, नवाबाद स्टॉप, टेक्सला वॉक एंड रावलपिंडी। ये हमारी दुकान का एड्रेस है। आप हमारी तरफ आ सकते हैं, हमारी जो आपको विज़िट कर सकते हैं। हम बाइक सर्विस, मैकेनिकल, वायरिंग, सीट रिपेयरिंग, हर किस्म की सर्विसेज देते हैं। पेंट, निकल, क्रोम, केरिंग, हर किस्म की मुकम्मल सर्विसेज देते हैं।
और अगर आप अपनी बाइक को फुल स्टोर करवाना चाहते हैं तो उसकी भी हमारे पास फैसिलिटी अवेलेबल है। हो गए कभी जो है वो मांग के लेके गया, वापस आया तो जो है ना कह रहा कि ये कोई आवाज़ें आ रही